अस्सलाम वालेकुम। तो देखो, अभी भी मेरी तबीयत ख़राब हो ही रही है और मैं किचन में आ गई। बोला भी नहीं जा रहा, दूध भी मैंने गर्म कर लिया और क्या कहते हैं, मैंने गूंद लिया है आटा भी। आटा भी मेरा गूंद चुका। ये देखो, ये गूंद लिया मैंने आटा भी। और अब क्या कहते हैं, मैं बना रही हूँ। खांसी इस कदर हो रही है मुझे, बहुत ही ज़्यादा खांसी हो रही है, तो मैं अब खांसी की दवा बनाऊँगी। क्योंकि मुझे अमरीन ने बताया कि मम्मा आप है ना खांसी की दवा बना लीजिए। तो ये मैं बेसन ले लेती हूँ। ये ले लिया मैंने 1 चम्मच बेसन और इसको मैं भून लेती हूँ। थोड़ा सा डालूंगी इसमें देसी घी, बहुत ही थोड़ा सा। तो देखो, ये मैंने इसमें घी डाल दिया, मैं इसको भून रही हूँ। और ये 4 बादाम ले लिए मैंने, इनको कूट लिया बादाम को। और ये ले ली मैंने चीनी थोड़ी सी बस, क्योंकि मीठा तो कम ही। और देसी डाल लिया मैंने घी इसमें। तो मैं इसको शीरा सा बनाऊंगी इसका। तो मुझे बताया मेरी गुड़िया ने कि मम्मा ये खा लीजिए आप, तो ना आपको इसमें खांसी में बहुत फ़ायदा देगा। अच्छा, मुझे पहली बार ऐसा नज़ला खांसी हो रहा, नहीं तो मुझे नहीं हुआ अब तक ऐसा नज़ला खांसी, कि मुझसे बोला ही नहीं जाता। बुखार तो 3 रोज़ आके सुकून सा मिल गया, लेकिन ये जो मेरा है ना सीना, ये ऐसा हो रहा है जैसे नमूनिया। देखो, ये इस तरह से भुन गया। अब मैं इसमें चीनी डाल देती हूँ और पानी। देखो, और मैं इसको पतला पतला पका लूँगी। और ये बादाम भी डाल देती हूँ इसी में। पानी शायद और डलेगा इसमें। तो देखो, ये पकने वाला है अब। तो मेरी बच्ची बता रही थी कि मम्मा इस करके देखें आप, ये जो खांसी हो रही है ना आपको, इसको बहुत आराम मिलेगा। तो मैं देखो भाई ये भी कर लेती हूँ। इसको सिप सिप करके पी लूँगी। बस यही आराम कर दे मुझे तो अच्छा है। बोला भी नहीं जा रहा मुझसे बिल्कुल भी। देखो पक गया ये। देखते हैं भाई इस रेमेडी को पीकर कैसा लगता है। और देखो, आज मैं बना रही हूँ सेंबल वाली सब्ज़ी। ये मैंने आलू चीर लिया, सेंबल काट लिया, ये प्याज काट लिया, और मैं और मसाले अब काटूंगी। ये मैं दिखा रही हूँ कि मैं आज सेंबल आलू की सब्ज़ी बना रही हूँ। ये देखो, कुकर में तेल डाल दिया मैंने और गैस ऑन कर दिया। देखो, मैं पीस लेती हूँ टमाटर, हरी मिर्च, प्याज, इसका मसाला मैंने पीस लिए। और मैंने ये ले लिए सूखे मसाले। बस अब मैं इसको पकाना शुरू करती हूँ। मैं इसमें डालूंगी सेंबल। तो देखो, सेंबल भी फ्राई कर लिया मैंने और आलू को भी मैंने फ्राई कर लिया। बस ये समझ लो कि ये बिल्कुल अब थोड़ा ये वो होगा, ये कुक हो चुके हैं। मैंने इनको अच्छे से बहुत डीपली फ्राई कर लिया दोनों चीज़ों को। अब मैं मसाला भूनूंगी। प्याज डाल दिया मैंने। तो देखो, मसाला हमारा भुनने वाला है, अभी भुना नहीं, अभी मसाला कच्चा है। देखिएगा, सेंबल आलू मैंने डाल दिए। बस अब मैं इसमें थोड़ा सा पानी डाल देती हूँ ताकि आलू गल जाए और ये सेंबल भी। बस एक स्टीम से भी कम लगाऊंगी। सेंबल आलू की सब्ज़ी बनके हो गई है तैयार। देखो कितनी अच्छी। और है ना, मैंने रोटी भी सेक ली, रोटी भी मेरी बन गई। ये देखो, बना ली मैंने रोटी।
और बस अब मैं पैक कर देती हूँ ब्रेन के पापा का खाना। बेबी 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 है ये तो बेबी है। जूते वूते शूज वूज पहन के आए, देखो भाई शूज वूज पहन के आए हैं। अभी तो तुम्हारी थकान भी नहीं उतरी होगी, अभी तो तुम जा रहे हैं। थकान उतर गई आपकी है, उतर गई थकान। लाओ खड़े होके भी दिखा दो, ये तो खड़ा भी होना आ गया। खड़े होके भी दिखा दो खड़े होते हैं? खड़े होते दिखाए दो भाई, मेरा छोटा सा मुन्ना सा बच्चा। ऐसे छोटी सी गुद्दी, ये ली गुद्दी, छोटी सी गुद्दी, गुद्दी की गुद्दी है गुद्दी। मच भाई मच।